फ्राई हमारा पूरा रेडी हो गया है। टेक्सचर देखिए, बहुत स्वादिष्ट बना है। आप एक बार बना के खाइए। कढ़ाई गरम हो गया है, अभी हम तेल डालेंगे। करीब 3 टेबल स्पून तेल डाला है हमने। अभी हमने उसमें डालेंगे जीरा, मस्टर्ड और मेथी। उसमें डालेंगे हरी मिर्ची, उसमें डालेंगे बारीक वाला अदरक, उसमें डालेंगे लहसुन, बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अभी उसमें डालेंगे एक छोटा वाला बारीक वाला ओनियन, और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसमें डालेंगे नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच चिकन पाउडर। सबको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अभी हम डालेंगे बॉईल वाला दाल ही डालेंगे। उसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी, दाल फ्राई हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम पाउडर, उसको 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे।
दाल फ्राई हमारा पूरा रेडी हो गया है। टेक्सचर देखिए, बहुत स्वादिष्ट बना है। आप एक बार बना के खाइए।